यार अब तो रात भी होगी, अब डिनर में क्या खाएंगे हम? तू बता, मैगी खा लो। इंडक्शन है अपने पास। मैं मैगी मैगी। लेके आई थी, उसमें मैगी बनाए क्या? अरे वाह, इतनी सारी बना लो मैगी, भाई, बना लो। बाकी सारा इतना सामान बड़ा है। मैगी है भाई। हाँ, मैगी अपने पास है, इंडक्शन अपने पास है, पानी है, प्लेट है, बन जाएगी मस्त। और बस। खाने के लिए चम्मच है। कांटे दोस्तों हैं, जल्दी से खाएगा? वीडियो को लाइक कर दो जरा। फिर तो वाह, अच्छी बात है, कांटे वाली चल चम्मच करते से हैं। मैगी खाने में चल मैंने इंडक्शन का मजा ही सेटअप तो कुछ कर और दिया। आएगा। ये ले, पहले पानी तो डाल दे। चल ठीक है, मैं पानी। पानी नाप के डाल रही हूँ। हाँ हाँ डाल। वाह, मजा मैं- आएगा।